हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज बहुत सर्दी है और 2 दिन से बारिश लगी हुई है। अभी भी बाहर बहुत बारिश है और हमारा आतिशदान में से लकड़ियाँ भी ख़त्म हो गई हैं और आग बुझ गई है। और आज मेरी मम्मा अभी थोड़ी देर पहले बाज़ार से वापस आई हैं और वो हमारे लिए चीज़ें भी लेके आई हैं। मैंने अपना पॉपकॉर्न खा लिया है, आप देख सकते हैं खा लिया चुका है। और ये है मेरी डेयरी मिल्क। अभी मैंने थोड़ी सी डेयरी मिल्क खानी है। तो मेरे बहुत मज़े की डेयरी मिल्क था और बहुत ही मज़े का पॉपकॉर्न भी था। थैंक यू मम्मा। और आज हम आपको बाहर का छत का भी व्यू दिखाते हैं। और चलें अब हम बाहर की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों हमारे साथ रहिएगा। जी मम्मा। ओ मेरी आवाज़ नहीं आ रही। ओ मुझे कुछ कह रही है, मेरी आवाज़ नहीं आ रही। तो दोस्तों आज का व्लॉग काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने वाला है, तो इसलिए आज आप हमारे साथ रहिएगा। और आज हम लोग बाहर जाके ग्रैनी ने मुझे मार दिया आप लोगों को समझाने में। तो अभी चलते हैं बाहर। तो चले आए, उठे चले जाए भाई। मैं आपके नहीं पहन के आई हुई भाई जानी। मैं आपके नहीं पहन के आई हुई। मैं बोलूंगी आए आपको आज बाहर का व्यू दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं मेरा मामू लकड़ियाँ काट रहा है और यहाँ पर आतिशदान के लिए लकड़ियाँ काट रहा है। और आप हमारे बाल्टों को भी देख सकते हैं, वो पूरे गीले हो गए हैं। और जितने भी हमारे गार्डन में जितने भी ट्रीज थे सारे गीले हो चुके हैं। और ये जो आप देख सकते हैं बहुत सर्दी है और बारिश लगी हुई है, क्योंकि सर्दियों का महीना है तो सर्दी ही होगी। सर्दियों के महीने में सर्दी होती है, गर्मियों के महीने में गर्मी होती है, इसलिए हम लोग सर्दी गर्मी इसको कहते हैं। ये बहुत ज़रूरी बात है। इस बात को आप समझ सकते हैं कि जिस महीने में सर्दी होती है, जो लोग कहते हैं कि आज सर्दी है, उस सर्दियों का महीने शुरू हो गया, उस दिन बारिश है और सर्दी शुरू हो जाती है। उस दिन गर्मी होती है, उस दिन गर्मियों का महीना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों हम लोग बाहर आप देख सकते हैं कितना प्यारा व्यू हो रहा है। और अभी हम लोग चलते हैं छत पर। हमारा जितना भी गार्डन था, ये इसमें टिले बने हुए थे, जितने भी ठेले थे वो सब गीले हो चुके हैं। बिल्कुल बस थोड़ा थोड़ा घास ऊपर रह गया, जिस पर पाँव मारने पे ऐसे निचड़ता है जिस तरह कपड़े को सीधी से चढ़ा जाए। तो अभी हम लोग चाहते हैं छत पर। तो दोस्तों मेरे साथ ही रहेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तब तक आए मेरे साथ, मम्मा आ जाए मेरे साथ। मुझे तो बहुत सर्दी लग रही है। तो मम्मा को भी साथ ले आते हैं। मेरी आ जाओ, मेरी और दोनों आ जाओ। आज दोस्तों पूरा ही गीला हुआ है। बाहर मेरा कज़न भी खड़ा हुआ है। और जितना भी आज अंदर जो जहाँ पर आतिशदान है दोस्तों, वो रूम इतना ज़्यादा गर्म है, इस वक्त हम उससे बाहर आते हैं तो ऐसे लगता है जैसे हम लोग गर्मी से उठ के बाहर आ चुके हैं। इतनी सर्दी लगती है दोस्तों, जिस वक्त आतिशदान के पास से उठ के बाहर आते हैं। और वो रूम भी काफ़ी ज़्यादा गर्म हो चुका है। उस पर कोयले हम लोग जैसे लकड़ी जलाते हैं तो बीच में कोयले जम जाते हैं। अहमद को छुट्टियां हैं, बड़ा एंजॉय कर रहे हैं घर में, बारिश को भी बड़ा एंजॉय कर रहे हैं। चलो इसको बड़ा मजा आ रहा है घर में आजकल। कितनी छुट्टियां हैं और घर में मस्तियां कर रहा है और बहुत एंजॉय भी कर रहा है। दोस्तों मुझे पता है छुट्टियां मुझे बुध को मुझे जोर की नमाज में छुट्टी हो चुकी थी। और फिर मगर जुमेरात वाले दिन भी छुट्टी थी और जुमे वाले दिन भी छुट्टी है, हफ्ते को भी छुट्टी है, इतवार को भी। और कभी घर से निकाल के बारिश हुई तो फिर आप लोगों को आगे भी 2-3 छुट्टियाँ मिल सकती हैं। और दोस्तों आप यहाँ से बाहर से देख सकते हैं कितना प्यारा व्लॉग लग रहा है, कितना लगता है कितना प्यारा व्यू लग रहा है। तो यहाँ से इंसान कहते हैं कि कुछ चीज़ ऊपर भी पड़ी हुई हो और नीचे भी पड़ी हुई हो और यहाँ से चीज़ जाए। आगे आए दोस्तों, उस साइड जो है ना उस तरफ जो यहाँ पर सिर्फ है, यहाँ पे इंसान कहते हैं कितना प्यारा लगता है इंसान कहते। ओ मम्मा जी आप भी पकड़ो।
तो उस तरफ हम लोग जाते हैं और वहाँ पे देखते हैं कैसा व्यू लग रहा है। इस तरफ दोस्तों कब्रिस्तान भी कब्रिस्तान थोड़ा सा ही है और इस तरफ ज़्यादा कब्रिस्तान है और इस तरफ मैं नहीं जाऊँगा, मेरे जाने हैं। तो यहाँ पे हम लोग किसी और के घर में वीडियो नहीं बनाएंगे, मतलब कि किसी और के घर की तरफ वीडियो नहीं शूट करेंगे, हम लोग बस यहाँ पे देखेंगे। और ये सारा हमें कितना प्यारा लग रहा है और पार में से तो मेज़ाने भी हो रही हैं अभी। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे वैसे क्रिकेट भी खेलते हैं, जिस वक्त बारिश नहीं होती, गर्मियों के महीने में तो नहीं, सर्दियों में जिस वक्त धूप लग रही होती है उस वक्त तो नीचे देख लें सारी झाड़ियाँ ही झाड़ियाँ हैं और इन पर जो इंसान जाते हैं ना वो गीला ही होता है। मजा आ रहा है बारिश में? तो आप तो सारे गीले हो गए। तो उस तरफ हम लोग जाके देखते हैं आकर कैसा व्यू है। अब तक तो मैं भी यहाँ पे नहीं किया। वाह दोस्तों, यहाँ का भी व्यू काफ़ी ज़्यादा मज़े का है। वो सामने का वो देखो धुंध, वो देखें नहीं मम्मा, धुएं धुंध है धुंध। अभी किसका भी पता है धुंध है या धुआं। और दोस्तों कितनी प्यारी जगह यहाँ पे लग रही है इस तरह हम लोग। और दोस्तों यहाँ से ना आपको मैं इंशाल्लाह सुबह में आपको दिखाऊंगा जो वहाँ सामने अभी नज़र नहीं आ रही इतनी इतनी प्यारी जगह नजर आती है। वहाँ बर्फ़ पड़ी हुई है और उस तरफ इतनी नहीं होती। और उधर ऊपर वो हमारा इलाका है जिसको हम लोग खोड़िया कहते हैं। अपने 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 नाम होते हैं ना पहाड़ियों के, इस तरह हमारा भी इसका पहाड़ी का नाम ये है खोड़िया, बीघा और इस तरह के काफ़ी ज़्यादा नाम है इसके। इंशाल्लाह आपको मैं सुबह ये वाली वीडियो बताऊँगा जहाँ पर वो होता है जहाँ पे बर्फ़ पड़ी हुई होती है। और गाइस मैंने आपको एक और बात भी बतानी थी, आज रेम्बो आई थी हमें हेलो करने और फिर चली गई है। और आसमान में पूरा उसका पूरा बना हुआ था, उस तरफ था। और अभी अजानें भी हो रही हैं मगरिब की और अभी अहमद भाई जाएगा नमाज पढ़ने मस्जिद। अजान होती है, नमाज पढ़ने जाते हैं जी। अभी मेरा मामू लकड़ियाँ काट रहे हैं यहाँ पर और अभी हम जा रहे हैं दूसरे साइड पे। ये उसका बेटा है अबू बकर, इसने नई कपड़े पहने हुए हैं और आज तैयार हुए हैं क्योंकि आज काफ़ी सर्दी है, इससे ग्लव्स पहने हुए हैं। और आइए आपको सिर्फ कमरा दिखाते हैं। आज हम लोग जाएंगे इस छत पर, लेकिन आपको मैं बैठ से दोस्तों यहाँ पर हम लोग कपड़े इस्त्री करते हैं, यहाँ पर हम लोग कपड़े इस्त्री करते हैं और पास ही हम लोगों ने मंदिर बिठाए हुए हैं। यहाँ पर जितने भी कपड़े हो सबको यहाँ पर लाकर जी कहते हैं मेरा मामू कह रहे जो थक गया वो यहाँ पर आके सो जाए। अभी मेरा मामू थक गया वो भी यहाँ पे आके सो जाएगा। और मेरे कजिन का मूड बना हुआ है, मूड ऑफ हुआ है इसका। मुझे तो बना हुआ है। चलो ना, क्या लाए? हेलो करो, हेलो। हम लोग इस छत पे जाएंगे और फिर वहाँ से मैं नमाज़ पढ़ने भी चल जाऊँगा। और दोस्तों यहाँ से भी आप बाहर का व्यू देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है। अभी हम लोग जल्दी जल्दी चलते हैं। और ये हमारा नेक्स्ट छत का जहाँ पर, और अभी जितना भी हमारा छत है बारिश होती है तो गीला ही होगा। अभी हमारा छत भी गीला हो गया है। और यहाँ से हमारा छत, उस छत से हमारा छत ज़रा सी थोड़ा सा ऊंचा है, बड़ा है। और यहाँ से हमारा घर का दरवाज़ा नहीं जाता है। अभी हम लोगों ने इस घर को ताला लगाया हुआ क्योंकि रात को मेरी मम्मा यहाँ पर नहीं थी और वो अपने बाइक को छोड़ने गई हुई थी एयरपोर्ट, क्योंकि वो जा रहा था बाहर के मुल्क। तो इसलिए हम लोगों ने फिर अपनी नानों के कमरे में घर में सोते थे। और यहाँ रहा हमारा घर। यहाँ से दोस्तों ये जो है ना इसके बीच बीच वहाँ से जो है ना वहाँ पर मेरे मामू लोग रहते हैं और इस तरफ बस ये जो थोड़ा सा पसंद है ना इस पर हम लोग रहते हैं। और ये सारे हमारी जैसा खेती हम लोगों ने की थी तो उसमें जो हमें दाने नसीब हुए थे वो यहाँ पर पड़े हुए हैं, ख़राब हुए हैं क्योंकि हम लोगों ने कुछ दाने साफ़ करके रख लिए थे, वो हम लोगों ने बोरियों में पैक करके अंदर रखे हुए हैं और वो भी आपको मैं दिखाऊंगा। और अभी ये जो दाने हैं यहाँ पर ये काफ़ी गंदे दाने हैं, ये साफ़ दाने नहीं हैं। तो अगली वीडियो में मिलेंगे
तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अल्लाह हाफिज़। और गाइस, और मेरे चैनल को लाइट पिल के नाम से प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। थैंक यू। और नेक्स्ट वीडियो के लिए जल्द ही तैयार रहें। तब तक के लिए खुदा हाफिज। लेकिन आपको मैंने उस जगह का भाई ने आपको नहीं बताया होगा, तो वो आप देख सकते हैं। उधर भी कितनी धुंध है और अभी बहुत बारिश भी है, और छत पे से अभी हम नीचे जाएंगे। और बर्फबारी भी हुई है वो सामने वाले पहाड़ों पे। बर्फबारी भी हुई है वो सामने वाले पहाड़ों पे, और यहाँ पर भी काम लगा हुआ है। मैंने आपके लिए बारिश में आके व्यू शूट किया। आप प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये कैसा लगा, आज का ब्लॉग कैसा लगा। और वो जो काम हो रहा था माशाल्लाह वो आधे से ज़्यादा कंप्लीट हो चुका है। अब उसका सिर्फ प्लास्टर और कलर रह गया है। और आज हमें तो लगता है कि ये जो दरख्त है, पहले तो इससे सूखी लकड़ियाँ गिरी थी, अब ये पूरा गिरने भी आया हुआ है। टूट भी जाए। और ये मेरी कज़न है नजिया। हेलो दोस्तों, हाय। और यहाँ से आप हमें हमारी नानू को सारा घर भी नज़र आ रहा है। और अभी हम चलते हैं नीचे, और नेक्स्ट वीडियो के लिए जल्द ही तैयार रहें। और तब के लिए खुदा हाफिज़।